यह लड़की रोड के साइड में बैठी हुई होती है। तभी एक कीड़ा अचानक से इसके गाल पर काट लेता है और इसके मुंह पर खूब सारे दाने हो जाते हैं। आओ 3D एनिमेशन की मदद से देखते हैं डॉक्टर इसके मुंह को कैसे सही करेगा। लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और कमेंट में हर हर महादेव लिख देना। डॉक्टर सबसे पहले इसके मुंह के सभी दानों को अच्छी तरह से दबाकर उसके अंदर से मवाद को बाहर निकाल लेता है और फिर सफाई करके दवाई लगा देता है, फिर पट्टी कर देता है। कुछ दिनों में यह लड़की एकदम पहले जैसी हो जाती है।